નમસ્કાર દર્શક મિત્રો સ્વાગત છે આપણું બુલેટિન ઇન્ડિયાની વિશેષ રજૂઆત ખેતી મારું સ્વાભિમાન અંતર્ગત દર્શક મિત્રો આજે આપણે ચર્ચા કરવાના છે મરચાંની ખેતી અંગે દર્શક મિત્રો હાલ મરચાં એક આપણી એવી જીવન જરૂરિયાતની વસ્તુ છે કે જે દાળ શાક અને તમામ વસ્તુઓમાં આપણને જોવા મળતી હોય છે ત્યારે મરચાંના અથાણા પણ નાખવામાં આવતા હોય છે મરચાં અને હાલ અત્યારના સમયની જો વાત કરવામાં આવે તો કોરોના કાળ પછી ટેરેસ ગાર્ડનિંગનો પણ ક્રેઝ વધ્યો છે એટલે કે ઘર આંગણે શાકભાજીઓ વાવવાનો પણ ક્રેઝ વધારે આપણને જોવા મળ્યો છે ત્યારે આજે આપણે ચર્ચા કરીશું કે ટેરેસ ગાર્ડનિંગમાં મરચાં કેવી રીતે ઉગાડી શકાય તમારે કુંડામાં ઉગાડવા છે તો કેવી રીતે ઉગાડી શકાય સાથે ખેડૂત મિત્રો જે મોટી જમીનમાં એટલે કે એકરમાં એકર દીટકે વીઘા દીઠકે જેવી રીતે પણ તેઓ ખેતી કરતા હોય છે તે લોકો ખેતી કેવી રીતે કરી શકે તમામ વિષય અંતર્ગત ચર્ચા કરીશું ચર્ચા કરવા માટે આપણી સાથે જોડાઈ ચૂક્યા છે ખેતી નિષ્ણાત ભરતભાઈ રાજપૂત ભરતભાઈ સ્વાગત છે આપનું જી જી નમસ્કાર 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 ભરતભાઈ આજે આપણે મરચાની ખેતી વિશે ચર્ચા કરવી છે મરચાંની અલગ અલગ પ્રજાતિ આપણને જોવા મળતી હોય છે લીલા મરચાં જોવા મળતા હોય છે લાલ મરચાં પણ આપણને જોવા મળતા હોય છે શિમલા મિર્ચ અલગ અલગ કલરના આપણને જોવા મળતા હોય છે તમામ ચર્ચા કરવી છે આપણે એક તો ખેડૂત મિત્રો માટે ચર્ચા કરવી છે કે ખેતરમાં તમારે જ્યારે ઉત્પાદન લેવું છે તો કેવી રીતે લઈ શકાય સાથે સાથે ટેરેસ ગાર્ડન અથવા જે લોકો ટેનામેન્ટ કે બંગલામાં રહે છે એ લોકોએ ઘર આંગણે અગર મરચા કે વિવિધ શાકભાજીના ખેતીની ખેતી કરવી છે તો તેમાં વિશેષ કરીને મરચાંની આજે ચર્ચા કરવી છે તો મરચા ઘર આંગણે પણ કેવી રીતે વાવી શકાય અને ખેડૂતભાઈ કેવી રીતે વાવી શકે શું કહેશો ભરતભાઈ जी जी अब जो मिर्च के ऊपर अपन बात कर रहे हैं तो मिर्च एक नकदी फसल है जिसकी खेती देश के सभी राज्यों में अपने करते हैं मिर्च का एक प्रयोग हरी मिर्च के रूप में भी होता है मसाले के रूप में होता है सब्जियों में और चटनी के रूप में भी किया जाता है और अथाने के रूप में भी इसका उपयोग किया जाता है वैज्ञानिक विधि से इसका अपन पैदावार करें तो इसका बंपर मुनाफा फार्मर को मिल सकता है जी। और जो आप कह रहे हैं कि टेरेस टेरेस गार्डन गार्डन से रिलेटेड तो गार्डन पे भी मिर्ची अपन कर सकते हैं और तो टेरेस गार्डन पे मिर्ची करने के लिए अः बैग का उपयोग किया जा सकता है उसमें कोकोपीट है उनका उपयोग किया जाता है और जो तैयार पौध नर्सरी से तैयार पौध जो मिलती है उसको डायरेक्ट कोट में लगा के या आ, इसमें पॉलीथिन बैग में लगा के उसका उपयोग किया जा सकता है और पर डे उसमें से आप सब्जी का उत्पादन कर सकते हैं और उसको ऑर्गेनिक तौर पे आप लगा सकते हैं और पर डे आपका जो मिर्ची का एक किचन का खपत होता है वो आराम से वो पूरा कर सकता है जी हां चर्चा करी सो तेरे शुरुआत करी चर्चा नहीं आपने खेड़ूत भाई जरे मरचानी वावणी करे तेरे टेमणे અ કઈ રીતે જમીન ને તૈયાર કરવી સાથે કેવા પ્રકારના જે મરચાની જે ખેતી કરવી છે તે કેવી રીતે કરવી બીજ થી કરવી કે રોપલાવીને કરવી કે પછી બીજી કોઈ વૈજ્ઞાનિક પદ્ધતિ જે प्रकारे આપ જણાવી રહ્યા છો બરતભાઈ જી મરચની ખેતી માટે જો જળવાયુ ક્લાઈમેટ હોય 15 થી 35 ડિગ્રી સેલ્સિયસ તાપમાન હોના જોઈએ અને ખેતી માટે ગરમ આદ્ર જળવાયુ ઉકૃત ہوتی હે યદી પાલા કે પાલા गिरता है तो उसको थोड़ा बहुत नुकसान होने की संभावना रहती है मिट्टी का जो सिलेक्शन है वो मिर्च सभी तरह की मिट्टी में उगाई जा सकती है लेकिन मिर्च की फसल जल भराव की स्थिति में खराब होने की संभावना रहती है इसलिए अच्छी जल निकास वाली जो जमीन का चुनाव करना चाहिए इसमें मिर्च की अच्छी पैदावार लेने के लिए हल्की उपजाऊ मिट्टी सही रहती है मिर्च की खेती के लिए जमीन का पीएच स्तर साढ़े छ से साढ़े सात होना चाहिए इसकी खेती के लिए विभिन्न प्रकार की कार्ब कार्बनिक पदार्थ युक्त जो मिट्टी होती है वो अच्छी रहती है और जिसमें हल्की नमी का मेंटेन रहता है की तो जी, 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 जी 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 उसमें अलग अलग प्रजाति की मिर्ची उगाई जाती है जैसे हाइब्रिड अभी जो चलन है उत्पादन ज्यादा लेने के लिए हाइब्रिड बिहारन का उपयोग किया जाता है उसमें हाइब्रिड बिहारन में एक तो है कि रोग प्रतिरोधक क्षमता वाली मिर्ची होती है जिसमें रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है रोग कम लगते हैं उस मिर्ची में और दूसरा उसमें उसका जो प्रोडक्शन है प्रोडक्शन जो है वो ज्यादा आता है उसमें काफी कंपनी जैसे सीजेंटा है सीजेंटा है नामदारी है फिर अंकुर सीड है फिर सेमिनेंस है इसमें जैसे सितारा सेगमेंट मिर्ची आती है जो सेमिनेंस की है वो लंबी 12 से सोलह सेंटीमीटर लंबी मिर्च होती है और वो कम तीखी होती है यानी तीखी होती लेकिन कम तीखी में मीडियम में गिना जाता है उसका तीखापन और G4 में जो गिना जाता है वो मिर्ची की जो लेंथ है वो 8 से 12 सेंटीमीटर होती है और उसमें तीखापन ज्यादा होता है ये इसका सूरत और अंकलेश्वर जो मार्केट होता है उसमें ये ज्यादा चलती है वो तीखी मिर्च जी जिसको G4 बोलते हैं और जो सौराष्ट्र की तरफ है वो भरवा मिर्ची यानी थोड़ी बड़ी मिर्च आती है और अंदर उसमें आप उसकी मोटाई मोटाई ज्यादा होती है वो मिर्च का यूज किया जाता है हर एक सेक्टर में अलग-अलग मिर्ची और अलग-अलग वैरायटी का सिलेक्शन होता है भरत भाई साथ ही आपने जो बात करी है कि बीज थी वावणी करिए छे अथवा तो धरु थी जरे वावणी करिए छे त्यारे अलग-अलगテナ अलग, -अलग तबक्का अपन ने જોવા મળता हुआ छे के जमीन केवी रीते तैयार करवी जरे आपडे बीज से रूपिये छे अथवा धरु रूपिये छे के प्रकार जमीन तैयार करवी जो ये, खातर के, के आगल जता पोषण पूरत जीवात कर जाती है क्योंकि डायरेक्ट सीड जमीन में नहीं लगाया जा सकता है तो उसका पौध तैयार करने के लिए मिर्च की पौध तैयार करने के लिए सबसे पहले बीजू की बुवाई तीन बाय तीन बाई डेढ़ मीटर के आकार की क्यारिया तैयार करते हैं उन क्यारियों में जमीन से दस से पंद्रह सेंटीमीटर ऊंचा उठाया होना चाहिए और क्यारियां जमीन से ऊपर उठी हुई नहीं होगी तो जड़ों में जल भराव होगा और उसकी जड़ खराब होने और पौध खराब होने का डर रहता है और दूसरा उसमें हाइब्रिड किस्मों के बीज का सिलेक्शन करना चाहिए और एक एकड़ में लगभग अस्सी से सौ ग्राम हाइब्रिड किस्म के बियारण की जरूरत पड़ती है સાથે વાત કરીએ કે ત્રીસ દિવસ પછી શું કાળજી રાખવી પચાસ દિવસ પછી શું કાળજી રાખવી તેના સો દિવસ થાય છે ત્યારે શું કાળજી રાખવી એમાં તબક્કાવાર કેવી રીતે ખેડૂત મિત્ર એ ધ્યાન આપવું જરૂરી બેડ તૈયાર तो नर्सरी बेड में एक तो आपने बेड बना के तैयार किया है जो मिट्टी के अंदर बना रहे हैं उसमें आपको ट्राइकोडर्मा गिरीडी और साथ में डीएपी फर्टिलाइजर और जो वर्मी कंपोज मिक्स करके जो बेड तैयार किया होता है उसमें पोत तैयार होती है दूसरा जो प्रोसेस है वो आप हाईटेक नर्सरी में कोकोपिट कोकोपिट जो होता है और प्लास्टिक की ट्रे होती है उसमें एक एक बीज रख के उसको ग्रो करके हाईटेक बियारण तैयार किया जाता है जो हाइब्रिड बियारण होता है उसको एक एक सीड डाल के उसको तैयार किया जाता है ये जो जमीन में जो उगाया हुआ धरु होता है उसको टाइम पीरियड लगभग लगभग मेरे हिसाब से पचास से पचपन और दो महीने पूरे लगते हैं और जो हाईटेक नर्सरी में जो तैयार किया हुआ बियारण होता है उसको तैयार करने में लगभग वन मंथ लगता है यानी तीस से पैंतीस दिन का टाइम पीरियड रहता है दूसरा जमीन के अंदर जो धरु तैयार होता है उसमें मिट, मिट्टी से रिलेटेड जो भी रोग होते हैं उसके लगने की संभावना रहती है जबकि हाईटेक दरूप में जो पौध तैयार होती है वो स्वस्थ और अच्छी पौध तैयार होती है जब पौध आपके 35 से 40 दिन का पौध तैयार हो जाता है तो उसको डायरेक्टली फार्मर फील्ड में प्लांटिंग कर सकता है प्लांटिंग के टाइम का प्लांटिंग का जो टाइम होता है अलग अलग जगह पे अलग अलग टाइम पीरियड होता है जैसे कुछ जगह पे जैसे मई और जून में प्लांटिंग होता है और कुछ जगह सितंबर अक्टूबर में प्लांटिंग होता है तो मई जून में जो प्लांटिंग करते हैं तो उससे पहले खेत को बुआई करके खेत को अच्छे से तैयार कर लिया जाता है खेत में हल लगा के उसको अच्छे से तैयार कर लिया जाता है और उसको समतल करके खेत को फिर जैसे प्लांट प्लांट करने का टाइम तरीका दो बाय दो मीटर भी है दो बाय दो फीट भी लगाया जाता है और एक दूसरा है दो बाई दो और दो फीट बाई पांच फीट भी प्लांटिंग किया जाता है मिर्ची को लगाने का तरीका अलग है। अलग है हर एक जगह अलग अलग लेकिन सबसे बेस्ट में दो बाई पांच फीट का जो डिस्टेंस है उस उसमें लगाना चाहिए दो बाई पांच में लगाते हैं तो एक तो आ, आसानी से फर्टिगेशन आप दे सकते हैं दूसरा आसानी से उसमें पिकिंग कर सकते हैं बीच का स्पेस है वो पांच फीट का रह जाता है और जब छोटी फसल है

अंतर पाक लेने में थोड़ी क्योंकि मिर्ची को आ, का जो डिस्टेंस है वो दो दो फीट पर ही लगाया हुआ है तो उसका डिस्टेंस के अकॉर्डिंग और बीच में जो पांच फीट का रहता है उसमें ट्रैक्टर चलाने और उसके लिए जरूरत पड़ता है इसलिए उसमें अंतर पाक लेना थोड़ा पॉसिबल कम है उसमें और जैसे मिर्ची का जो आप कह रहे हैं कि रो, रोपने का रोपते हैं वो दो बाई एक करब रोपते मतलब दो बाई पांच फीट पे जब लगाते हैं और मल्चिंग के ऊपर लगाने लगाना सही रहता है बेड प्रिपरेशन करके आप मल्चिंग पे तैयार करिए तो खरपतवार उगेगा नहीं दूसरा पानी आप आसानी से दे सकते हैं दूसरा पेस्टिसाइड कम छाटने की जरूरत पड़ेगी ये सारी चीज और ड्रिप सिस्टम पे आप मिर्ची करिए तो ड्रिप सिस्टम से करने में काफी अच्छा फार्मर को फायदा रहेगा ये सारी चीजें इसमें मेंटेन होती है एक तो ड्रिप सिस्टम पे होगा तो वेज मेंटेन रहेगा और खरपतवार निकालने की मजदूरी बचेगी तो फार्मर को इसमें काफी फायदा है यानी उसका जो कॉस्टिंग है वो कम हो जाएगा હવે ભરતભાઈ આપણે જ્યારે ફ્રૂટ ડ્રોપ એટલે કે મરચાં જે છે તેનું ફૂલ લાગતું હોય છે ફૂલ આવ્યા બાદ તેમાંથી મરચાં થતા હોય છે પરંતુ ઘણી વખત એવી સમસ્યા થતી હોય છે કે તે મરચાં પ્રોપર લાગતા નથી તેમાં સડો આવી જાય છે અથવા તો પછી એની અંદર સુકારો જે એક રોગ છે ये लागवा की संभावना अपन मरचा तो करवो जो मिर्ची के पौधे उसमें अलग अलग तरह के बीमा रोग आते हैं इसमें जैसे विषाणु रोग आते हैं पर्ण कुंचन विषाणु जो पत्तिया मुड़ जाती है पत्तिया पूरी की पूरी सिकुड़ जाती है उसको पर्ण कुंचन विषाणु रोग बोलते हैं मिर्च की फसल में सबसे अधिक नुकसान पत्तियों के मुड़ने वाले रोग से होती है ये रोग वायरल और विषाणु जनित होता है इसे फैलाने फेल, का काम रस चूसने वाले जो के, के, छोटे छोटे कीट होते हैं उनके द्वारा किया जाता है वो अपनी लार के द्वारा एक पौधे से दूसरे पौधे में इसका ट्रांसफर करते हैं और इसमें क्या होता है कि म, मिर्ची की जो पत्तियां हैं पूरी तरीके से सिकुड़ जाती है और नाव का आकार ले, ले लेती है ऊपर की तरफ सिकुड़न होती है इसका रोकथाम एसिटामिप्रीड करके पाउडर आता है वो हंड्रेड ग्राम की मात्रा आप 200 लीटर पानी में डाल के उसका छिड़काव किया जाता है उससे रोकथाम को कंट्रोल किया जा सकता है ये ये हो विषाणु जनित रोग और सेकंड जो रोग आप जो बात कर रहे थे उसमें दूसरा आता है थ्रिप्स रोग है थ्रिप्स में मिर्च की फसल में थ्रिप्स कीट भयंकर नुकसान पहुंचाते हैं और पत्तियां इसमें भी जूरिया पत्तियों में जूरिया पड़ जाती है और पत्तियां सिकुड़ जाती है इसको इसको भी सेम उसी तरीके से अपन और जो पाउडर होता है उससे इसका रोकथाम छिड़काव करके रोकथाम किया जा सकता है तीसरा इसमें आता है छेदग, फल छेदक इली होती है जो फल जो होते हैं पहले इली जो होती है पत्तियों को काटती है और पत्तियों को काटते काटते वो फल के ऊपर आ जाती है और फल को भी वो काटना चालू करती है और अंदर से फल को पूरा खोखला कर देती है और फल को सड़ा देती है इस इसकी रो रोकथाम के लिए प्रोफेनोफोस करके लिक्विड आता है उसका छिड़काव करना चाहिए प्रोफेनोफोस चार सौ मिली पर एकड़ के हिसाब से छिड़काव किया जाता है फिर इसमें कभी कभी टेम्परेचर जाता है तो मिलीबग का प्रॉब्लम भी आता है ये एक हान, हानिकारक पपुंद विकसित करता है मिलीबग जिसके कारण प्रकाश संश्लेषण रुक जाता है और इसको कंट्रोल करने के लिए आप पैंतीस एम एल का छिड़काव कर सकते हैं 15 लीटर पानी में पैंतीस एम एल उसका छिड़काव किया जा सकता है फिर आर्द्र गलन रोग जो होता है वो जो आप बात कर रहे थे वो ये है ये नर्सरी के अंदर भी आता है जो अंकुरण को सड़ा देता है दूसरा जब नर्सरी के पौध तैयार हो जाती है तो उसके तने को सड़ा देता है और उसको गिरा देता है ये एक फंगस जनित रोग होता है इसमें मेटालेक्सिन करके चार परसेंट और मैन को सिक्सटी फोर परसेंट पंद्रह लीटर के अंदर इस तीस ग्राम डाल के उसका छिड़काव चीड़, किया जाता है तो इसको इस टाइप से कंट्रोल किया जा सकता है और जीवाणु जनित रोग जो होते हैं वायरल रोग उनकी रोकथाम के लिए स्टेप्टोमाइसिन टेट्रासाइक्लिन और कसुगा माइसिन करके बैक्टीरियोसाइड आते हैं ये तीन ग्राम के हिसाब से इनका पंद्रह लीटर पानी में डाल के छिड़काव किया जाता है जी जी भरत में साथे जे अमुक वक्त पे पान सफेद થઈ જવાની બીમારી પણ તેને લાગતી હોય છે મરચાના છોડને તો એનાથી કેવી રીતે બચાવી શકાય યે એક ફંગીસાઈડ રોગ હે જો ઉપર વ્હાઈટ કલર કા જો પાવડરી પાઉડરી મિલ્ડ્યુ રોગ બોલતે હે ઇસકો યે પાવડર વ્હાઈટ વ્હાઈટ પાવડર ઉસપે પત્ત્યો પે દેખતા હે ઓ ઓ ઇનકે રોગथाम કે લિયે આપ મેન્કોઝેબ યુઝ મે લિયા જા સકતા હે ઓ જો સાથમે સાથમે ઇસકો રેડિયો મિલ લિયા રોકો પાવડર તરીકે આતા હે कवच करके पाउडर आता है वो 30 ग्राम 15 लीटर पानी में डाल के ऊपर छिड़काव करके इसका रोकथाम किया जा सकता है साथ ही दूसरी प्रजाति ने जो बात करी है तो अपने देसी मिर्चा ने साथे अपने शिमला मिर्च जे मोटी साइज ने आपने जोता हुए छे ए एना कोई अलग थी खेती माटे ने कोई प्रावधान केपछि आ मिर्चा ने जे खेती करिए एज पद्धति थी खेती करी શકાય प्रोसेस दोनों का सेम ही है ले जो लगाने का तरीका है वो दोनों का सेम रहता है हाँ लगाने का तरीका दोनों का सेम रहता है लेकिन इसमें फर्टिलाइजर सिस्टम थोड़ा अलग किया जा सकता है और जैसे इसमें मल्चिंग पे लगाना कंपलसरी होता है जैसे ये, लो, ये होता है तो इसको मल्चिंग पे और ड्रीप सिस्टम पे किया जाता है और दूसरा डिस्टेंस जो है ये मिर्ची में आप दो बाई दो भी लगा सकते हैं लेकिन शिमला मिर्ची कर रहे हैं तो मिर्ची में आपको तो दो बाई पांच या दो बाई छह का डिस्टेंस रखना जरूरी होता है okay. पियत व्यवस्था केवा जरूरी कारण के बे संग्रह जरूरी के पीछे नितार वाली जगह जुए जे मरचा की खेती उपयोगी वैसे सर्दी के मौसम में मिर्च की सिंचाई की आवश्यकता कम होती है दिसंबर फरवरी में मिर्च की फसल में आप कम दस से पंद्रह दिन के बाद सिंचाई कर सकते हैं और गर्मियों में आपको पाँच से सात दिन के अंतराल में सिंचाई करनी पड़ती है ये सिंचाई प्रबंध में है लेकिन ड्रिप पद्धति से आप कर रहे हैं तो गर्मी के मौसम में आपको दो चौबीस घंटे में दो तो घंटे आपको ड्रिप चलानी पड़ती है और सर्दी के मौसम में आपको तीस मिनट से साठ मिनट तक तो आपको ड्रिप चलानी पड़ती है प्रति एकर जो आप छोड़ वही सकली लर्निंग कर खेडूत भाई ने खर्चो पड़े एकर दीठ के देखिए फर्स्ट क्वेश्चन आपका था कि ये अपने कितने प्लांट आते हैं तो एक एकड़ में लगभग लग साढ़े पांच से छ हजार प्लांट लगाए जाते हैं दो बाय पांच लगाते हैं आप तो साढ़े साढ़े चार साढ़े पांच हजार से छ हजार प्लांट आते हैं और एक एकड़ जैसे ही फ्लावरिंग स्टेज बैठता है तो फ्लावरिंग स्टेज के विदिन पच्चीस से तीस दिन के अंदर मिर्ची पिकिंग आ जाती है जब शुरू इनिशियल स्टेज जब होता है तो इनिशियल स्टेज में मिर्ची की जो मिर्ची कम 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 आता है 50 से 60 मन का गिनी आता है और उसके बाद से सेकेंड थर्ड फोर्थ जब इसकी पिकिंग होती है तो उसमें डेढ़ मन से लग, लेके ढाई मन तक गिनी इसकी एक वेणी आती है और ये हर दस दिन में आप पिकिंग कर सकते हैं मिर्ची को दस से पंद्रह पन, दिन के अंतराल में मिर्ची की पिकिंग कर सकते हैं और कम से कम पंद्रह से बीस बार ये ढाई सौ दो सौ से ढाई सौ मन की वेणी आप ले सकते हैं पर एकड़ इसका खर्च अपन कैलकुलेट करें फर्टिलाइजर सभी मिला के तो वो आपके फर्टिलाइजर शेड्यूल और उसके ऊपर भी निर्भर करता है आपके फसल मैनेजमेंट पे उस पर सभी पे निर्भर करता है तो वो जैसे हाइब्रिड बिहार है तो उसमें पचास पच्चा, हजार से लेकर लाख के बीच में उसका खर्च आता है टोटल और इसके अगेंस्ट में आवक आपको साढ़े पांच छह लाख के बीच में एकड़ में आवक ली जा सकती है अच्छा कितना समय सुधी आ, आप कर सकाए ये पूरे साल भर का प्रोसेस होता है जो हाइब्रिड बियारण है उसमें पूरे साल भर आप मिर्ची पिकिंग कर सकते हैं અને જબ મરચી પ્લાન્ટ લગાને કે લગભગ 60 દિવસ બાદ સે મરચી પીકિંગ ચાલુ હો જાતા હે જબ આપે ફિલ્મે પ્લાન્ટિંગ કર દિયા હે ઉસકે 60 દિવસ કે બાદ સે આપ મરચી કન્ટીન્યુ પીક કર સકતે ઓકે હવે ખાસ કરીને વાત કરીએ કે અત્યારે જે પ્રકારે ટેરેસ ગાર્ડનિંગ નો क्रेज લોકોમાં જોવા મળતો હોય છે ત્યારે લોકોએ પોતાના બંગલામાં ઘર આંગણે અગર જમીનમાં વાવવું છે તો એમણે કેવા પ્રકારની માટી તૈયાર કરવી અને કોઈ टेरेस गार्डनिंग करे फ्लेट सिस्टम रहे ने अंदर जो मरचा रोपनी कर तो करी है तो ये सके इसमें फर्स्ट तो उनका होता है कि जो सिलेक्शन है पौध का सिलेक्शन करे वो हाइब्रिड हाईटेक नर्सरी है वहां से उसका पौध का सिलेक्शन करके लाए जैसे मिर्ची कैप्सिकम है या अलग अलग कलर की मिर्ची आती है वो भी प्लांटिंग कर सकते हैं जैसे उनकी रिक्वायरमेंट जी फोर तीखी मिर्च की है तो जी लगा सकते हैं एक कुंडे में वो एक मिर्ची का ही रोपण करें और उसमें आप कोकोपिट या वर्मी कंपोज के साथ में मिर्ची का पौधा लगा सकते हैं कुछ मिट्टी का पोर्शन रखें जैसे 50 परसेंट मिट्टी और 50 परसेंट वर्मी कंपोज रखें या फिर 50 परसेंट मिट्टी 30 परसेंट वर्मी कंपोज और 20 परसेंट नेम केक रखें ये मिक्स करके एक मीडिया तैयार करके टेरेस गार्डन में आप मिर्ची के पौधे लगा सकते हैं स्प्रे के तौर पर यदि ऊपर इस स्प्रे करने तो आप ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर यूज में ले सकते हैं ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड यूज में ले सकते हैं नीम नीम ऑयल यूज में लेके आप अपने घर पे खाने के लिए ऑर्गेनिक वेजिटेबल ग्रो कर सकते हैं उसके लिए आजकल अलग टाइप के बैग भी तैयार मिलते हैं मार्केट में उन बैग का यूज लिया जा सकता है एक बैग में एक मिर्ची का पौधा लगाए और बड़, बड़े बैग की साइज है तो उसमें दो पौधे या तीन पौधे भी आप लगा सकते हैं पौधे की बेग की साइज पे वो निर्भर करता है जी पॉट नी साइज कितनी लेवी जरूरी अने पॉट केवा प्रकार नो प्लास्टिक नो है तो चाले के माटी नो के सीमेंट नो केवा प्रकार नो पॉट जरूरी स, सभी प्रकार के पॉट यूज लिए जा सकते हैं लेकिन आजकल टेरेस गार्डन के लिए अलग से आप जो ऑनलाइन वेबसाइट हैं उसके ऊपर आपको टेरेस गार्डन के अलग से पॉट मिलते हैं जो प्लास्टिक के पोट आते हैं तो पांच से सात साल दस साल तक वो उसकी वैलिडिटी होती है पोट की वो प्लास्टिक के पोट आते हैं और एक जगह से दूसरी जगह उसको आसानी से आप कैरी भी कर सकते हैं इस टाइप के पोट आते हैं तो उनमें तो आराम से लोगों को जो घरे उगाड़े थे ये लोगों कोई कई कई वस्तु ध्यान में रखवा के समय सुधी हमने के दिवस में ये पाक लाई सके के समय सुधी लाई सके जैसे जै, जब भी आप पौधा लगा रहे हैं तो पौधा लगाते वक्त एक तो आप लोग उसमें जो भी फर्टिलाइजर या दे फर्टिलाईजर वो ऑर्गेनिक यूज में ले, जैसे वर्मी कम्पोज यूज में लें उसके लिए और नीम केक यूज में ले नीम ऑयल यूज में ले पेस्टिसाइड के तौर पे और एक एक पौधे में एक ही प्लांट लगाए तो उसका ग्रोथ अच्छा आएगा और दूसरा जैसे उस कोई थ्रिप्स या कोई भी अटैक है तो उस पर नीम ऑयल का यूज में ले सकते हैं और जो प्लांटिंग का जो टाइम पीरियड है वो जब भी आप प्लांटिंग करें तो 45 डेज में आपको फ्रूटिंग चालू हो जाता है और कंटिन्यू एक साल तक आपको फ्रूटिंग देगा और एक पौधा कम से कम मिर्ची का एक पौधा कम से कम आपको ढाई से साढ़े तीन चार किलो तक की मिर्ची साल भर में आपको देगा अच्छा समय क्या है � टेरेस गार्डनिंग गार्डन टेरेस गार्डन तो आप बार ही महीने कर सकते हैं पूरे साल भर हाइब्रिड बी रण है पूरे साल भर आप मिर्ची का पौधा लगा सकते हैं लेकिन मैक्सिमम जो है वो मिर्ची का या कोई भी वेजिटेबल आप कर रहे हैं तो मई में आप करिए मई मई में उसका टाइम अनुकूल हो जाता है मई जून जैसे फर्स्ट बारिश आती है उसके बाद में आप प्लांटिंग करिए कोई दिक्कत नहीं आएगी बस ये है कि आप भेज मेंटेन रखिए उसमें पौधे में ज्यादा पानी भी नहीं देना है કમ પાણીના સમયગાળો છે તડકાની જો વાત કરવામાં આવે તો કેટલા કલાકનો તડકો જરૂરી ખાસ કરીને મરચાના પ્લાન્ટ ને જો ટેરેસ ગાર્ડનિંગ કરીએ છીએ તો ટેરેસ ગાર્ડનિંગ સનલાઇટ ડાયરેક્ટ સનલાઇટ નહીં પડતીક્ટી ટેરેસ ગાર્ડન લાઈટ આ રહી પે ભી हैं और एट आवर्स उसको लाइट मिलनी चाहिए चाहे डायरेक्टली या इनडायरेक्टली दोनों तरीके इसलिए आप एट आवर्स का उसका टाइम पीरियड होता है किसी भी पौधे के लिए okay, खूब धन्यवाद भरत भाई आप हमारे साथ जुड़ाया ने खूब सरस महत्ति दर्शक मित्रों ने साथ साथ अपने गृहिणियों जो ટેરેસ ગાર્ડનિંગ માટે ઈચ્છુક છે તેમને સારી માહિતી પૂરી પાડી તે બદલ આપનો ખૂબ ખૂબ આભાર દર્શક મિત્રો જે પ્રકારે ભરતભાઈ દ્વારા વાત કરવામાં આવી કે મરચાંની ખેતી ખેડૂત ભાઈઓ કેવી રીતે કરી શકે તેની રોપણી વખતે શું ધ્યાન રાખવું પિયત વ્યવસ્થા ભેજ તેનો કેવી રીતે મેન્ટેન કરવો સાથે જ અલગ અલગ પ્રકારના જે ફૂગજન્ય કે જીવાણુ કે કીટાણુ લાગતા હોય છે કે પાનની બીમારી જે થતી હોય છે તેને કેવી રીતે અંકુશમાં લઈ શકાય સાથે જ ટેરેસ ગાર્ડનિંગના શોખીન જે લોકો છે તેઓએ પોટની અંદર પોતાના ટેરેસમાં કેવી રીતે મરચાંની ઉગવણી કરી શકે તેના માટેનું સોઇલ મીડિયા કેવી રીતે પ્રિપેર કરવું તેમજ તેની દેખભાળ કેવી રીતે રાખવી તે અંગેની માહિતી પૂરી પાડી તો દર્શક મિત્રો આથી આજની ચર્ચા ફરી મળીશું નવા વિષય સાથે ત્યાં સુધી મને આપશો રજા આપ તારો બુલેટિન ઇન્ડિયા ભરોસો ગુજરાતનો નમસ્કાર